जनाजा मेरा उठ रहा था फिर भी तकलीफ थी उसे आने में। जनाजा मेरा उठ रहा था फिर भी तकलीफ थी उसे आने में। बेवफा घर में बैठी पूछ रही थी, बेवफा घर में बैठी पूछ रही थी, और कितनी देर है दफनाने में, और कितनी देर है दफनाने में। ऐ दिल मत कर इतनी मोहब्बत किसी से, ऐ दिल मत कर इतनी मोहब्बत किसी से। इश्क में मिला दर्द तू सह नहीं पाएगा, टूट कर बिखर जाएगा अपनों के हाथों। टूट कर बिखर जाएगा अपनों के हाथों। किसने तोड़ा ये भी किसी से कह नहीं पाएगा, किसने तोड़ा ये भी किसी से कह नहीं पाएगा।